इस जापानीज वुड वर्किंग टेक्निक को साशिमोनो कहा जाता है। इसकी खास बात यह है कि इसमें किसी भी तरह का ग्लू या स्क्रू इस्तेमाल नहीं होता। इस टेक्निक में कारीगर बहुत बारीक से लकड़ी के हिस्सों को जोड़ने के लिए प्रिसाइज कट्स का इस्तेमाल करते हैं। जापानीज साशिमोनो कारीगरी को उसकी मजबूती और उसकी खूबसूरती के लिए पसंद किया जाता है। पुराने वक्त से इन टेक्निक्स का इस्तेमाल लकड़ी के फर्नीचर, दरवाजे और संदूक के कई हिस्सों में किया जाता रहा है। जो चीज साशिमोनो को खास बनाती है वो है छोटी छोटी डिटेलिंग के ऊपर ध्यान देना। स्किल्ड इंसान इस कला में महारत पाने के लिए कई सालों तक मेहनत करते हैं ताकि वो सील्स, जॉइंट्स और प्रिसाइज फिटिंग बना सके।